अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब। सबसे पहले तो मेरी तरफ से आप सबको ईद मुबारक। और रमज़ान में मैंने बिल्कुल भी वीडियो नहीं शेयर कर पाई क्योंकि रूटीन इतनी बिजी थी और फैमिली वालों ने सबका रोज़ा होता था, तो मैं सोचती थी कि मैं सबसे ज़्यादा जो है इन पे तवज्जो करूँ जो रोज़ादार है, और वीडियो जो है वो बाद में आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है ना कि हमारा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा होता ना काम करने को, एनर्जी लो होती है, और ख़ास तौर पर तब जब हम बहुत सारी छुट्टियाँ कर लेते। तो रमज़ान में मैंने कोई क्लीनिंग व्लीनिंग ऐसी डीप नहीं की है, और बिल्कुल बस ये इबादतों पे और रोज़ेदारों पे तवज्जो दिया। अच्छा, तो यहाँ पे कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी, 7 ऐसे टिप्स या ट्रिक्स जो भी कह लें वो आपके साथ शेयर करूँगी जो मैं अपने लिए यूज़ करती हूँ। अच्छा, जैसे कि आपने देखा ना, आज मेरा यही हाल था, बिल्कुल एनर्जी लो थी और ज़रा भी दिल नहीं कर रहा था काम करने को। लेकिन ये था कि कपड़े भी धोने वाले पड़े थे, किचन भी फैला हुआ था, ज़ाहिर है पूरा महीना मैंने कोई डीप क्लीनिंग वाली काम नहीं की है। तो जब मेरे साथ ऐसा होता है ना, तो मैं क्या करती हूँ कि सबसे पहले ना मैं एक लोड ना मशीन में डाल देती हूँ। मशीन में मैंने लोड डाल दी है, जैसे कि आपने देखा पीछे, और सीधा मैं किचन में आई ना। तो किचन में मैंने आज कुकिंग में वो चीज़ अपने लिए डिसाइड की जो बच्चे शौक से खा भी ले और मेरा ज़्यादा से ज़्यादा टाइम भी ना लगे। जैसे कि आप देख रहे हो, पास्ता बच्चे बहुत शौक से खाते हैं, और आज मैंने कोई भी लंबा चौड़ा करने का दिल नहीं करा था, बिल्कुल एनर्जी नहीं थी, मशीन में कपड़े डाले और सीधे किचन में आई। यहाँ पे मैंने 1 पॉट पास्ता बनाना था, और ये बहुत इजी पास्ता है और बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। वैसे भी ऐसी चीज़ें मेरे बच्चे तो बहुत शौक से खाते हैं। तो जैसे कि आपने देखा, मैंने चिकन को थोड़ा भुना मसालों में और अदरक लहसुन टमाटर में, और फिर उसमें ना मैंने आलू भी डाल दिए, फ्राइज़ के शेप की मैंने कट करके इसमें डाल दिए। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं पास्ता या सैंडविच या जो भी चीज़ें ऐसी बनाऊँ ना, तो उसमें मैं जितनी भी मेरे पास वेजिटेबल हो वो मैं सारी डाल दूँ, ताकि बच्चे वेजिटेबल भी खा सके। वैसे नॉर्मल में तो वो इतनी शौक से नहीं खाते। तो मैंने बंद गोभी डाला, शिमला मिर्च डाली, यही मेरे पास थी, और आलू मैंने फ्राइज़ के शेप के कट करके वो भी डाल दिए, तो वो ना बच्चों को बोरिंग नहीं लगता, और बहुत अच्छे से ना पास्ते में वो खा लेते। ज़रूर ट्राई करिएगा ऐसी पास्ता, 1 पॉट पास्ता बहुत मज़े का भी बनता है, और आपका टाइम जो है वो भी सेव हो जाता। तो आज मैंने जो था टाइम अपना सेव करना था, और बिल्कुल मेहनत नहीं करनी थी, और चाह रही थी कि खाना भी बने और मेरी मेहनत भी ना हो, और जल्दी जल्दी ना एनर्जी भी इतनी ज़ाया ना हो। अच्छा, अब सबसे पहले ना रमज़ान में हमने ये साशे वगैरह बहुत यूज़ किए होते ना, जैसे केटचप और मेयोनीज़, और सैंडविच के लिए जो मेयोनीज़ वगैरह और सारी चीज़ें ना, ये हमने बहुत सारी जमा की होती, क्योंकि हम रमज़ान में नॉर्मल दिनों में ना नॉर्मल दिनों की निस्बत ना रमज़ान में ज़्यादा यूज़ हो रहे होते, तो सारे ख़त्म हुए थे तकरीबन से। और कुछ 1 चम्मच 2 चम्मच ऐसे रहना, थोड़ा थोड़ा रह गया था सारे इसमें पैकेटों में। तो इन सारों को मैंने इकट्ठा करके ना, इसको कट करके, और जितना भी थोड़ा थोड़ा रह गया था ना, वो जितना भी था मैं सारा उस ना पास्ते में डाल दिया। तो इससे ये हुआ कि जो हमारी चीज़ें जो वेस्ट थी, जो बिल्कुल हमने इसे फेंक देना था, और वो भी हमारे पास्ते में यूज़ हो जाएगा, पास्ते का टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा, और ये चीज़ें यूज़ में भी आ जाएगी, तो हमारी चीज़ें ज़ाया भी नहीं होगी। तो इस तरीके से ना मैंने सारे ये साशे कट करके, और जितने जितना भी था मेयोनीज़ वगैरह वो सारे मैंने पास्ते में डाल दिए, तो इससे हमारे पास्ते का टेस्ट बहुत मज़े का हो जाता है। पास्ता हमारा आसान सा बन जाता है, और हमारा टाइम जो है वो किचन में सेव हो जाता है। तो सबसे ज़रूरी ये है कि हम टाइम को जो है वो सेव करें, और अपने लिए आसानी भी करें, हमारा भी ज़्यादा एनर्जी ना लो ना हो, और ज़्यादा एनर्जी ज़ाया ना हो। ख़ासतौर पर उस टाइम पे, जिस टाइम पे हमारा कुछ भी काम करने को दिल नहीं कर रहा होता ना, अक्सर ऐसा हो जाता है, ये तबीयत ख़राब होती है या वैसे ही दिल नहीं कर रहा होता, और हम चाह रहे होते कि हम कोई काम ना करें, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि किचन के काम भी हमने करनी है, कुकिंग भी करनी है, साफ़ सफाई भी करनी है। तो कपड़े भी मैंने मशीन में डाल दिए, तो वो भी धुल रहे थे, और यहाँ पे ना मैं पास्ता भी बना रही थी, तो ये भी बन गया। तब बहुत इजी सी रेसिपी, बहुत जूसी सा पास्ता हमारा बन के तैयार होता है, और ये पास्ता बना के मैंने बच्चों को दे दिया। और अब यकीन माने, ऐसे थोड़े थोड़े काम से जब हम शुरू करते हैं ना, तो हमारी एनर्जी बढ़ रही होती है, कम होने के बजाय हमारी एनर्जी बढ़ रही होती। बस मैं ये सोच रही थी कि कपड़े भी धुल गए, कुकिंग भी हो गई, और अब ना मेरी एनर्जी बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई पहले से। और पास्ता मैंने बच्चों को सर्व कर लिया, और अभी जो है ना मैं बाकी क्लीनिंग वगैरह अपनी किचन में करूँगी। अच्छा, ईद के लिए भी मैंने डीप क्लीनिंग नहीं की थी, रमज़ान के लिए मैंने सारी डीप क्लीनिंग की थी, ईद के लिए मैंने नहीं की थी, क्योंकि ज़रा भी टाइम नहीं बच रहा था, सारों ने रोज़ा रखा होता था, और अफ्तारी और सहरी और इबादत में ना वो टाइम सारा गुजर जाता था, पता ही नहीं चलता था कि मैं ना जो डीप क्लीनिंग वाला काम है वो कब करूं, क्योंकि वीडियो में बहुत ज़्यादा टाइम भी लग जाता है, और एडिट करने में और सारी चीज़ों में ना
इतना टाइम मेरे पास नहीं था क्योंकि सारी चीज़ें मैंने खुद देखनी थी। तो इस वजह से ना रमज़ान में मैंने कोई वीडियो शेयर नहीं की। अच्छा, अब यहाँ पे मैं आटा गूँध रही थी, ये भी बहुत आसान तरीका आपके साथ शेयर करूँगी। जैसे कि ना बच्चियाँ जो है वो आटा गूँधना उनको बहुत मुश्किल लगता है, मेरी बच्चियाँ भी नहीं गूँध पा रही होती। अच्छा, ये मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया था, अभी फिर मैं गूँध रही थी, मैंने सोचा आपके साथ दोबारा शेयर करूँ। तो जब आपके पास टाइम कम हो, वैसे भी मैं तो रेगुलर ऐसे ही गूँधती हूँ ना, मैं जिस डब्बे में आटा रखती हूँ ना, अक्सर मैं उसी डब्बे में गूँध लेती हूँ क्योंकि हमारा आटा जो है वो इतना ज़्यादा नहीं होता, तो मसलन कंफर्टेबल होता, मैं गूँध लेती हूँ। लेकिन अगर आपका आटा ज़्यादा है तो आप ताल या परात भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन तरीका आप अगर यही रखें ना तो बहुत आसानी से आपका आटा गूँध जाता है, ज़रा भी टाइम नहीं लगता। बस आटे को मैंने नमक डाला और अच्छे से ना मैंने इसको गीला किया, बस जैसे कि आप देख रहे हो। पहले भी आपके साथ ये तरीका मैंने शेयर किया था, बहुत आसान सा तरीका है, जो बच्चियाँ नहीं गूँध सकती वो भी गूँध लेंगी आसानी से। तो बस आटे को मैंने इतना गीला किया जितना मुझे चाहिए, क्योंकि बाद में इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, तो अच्छे से मैंने इसको गीला किया, बिल्कुल भी खुश्क आटा इसमें नहीं छोड़ेंगे। और इकट्ठा करके ना इसको मैं रख लेती हूँ कुछ 10 मिनट के लिए, जितना भी मेरे पास टाइम होता है ना इसको मैं रख लेती हूँ। तो बहुत ईजी तरीके से हमारा आटा भी गूँध जाता है, मुझे ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती और आसानी से ये काम भी मेरा हो जाता है ना। तो इस तरह आसान आसान तरीके जब हम यूज़ करते हैं ना, बेशक हमारी एनर्जी कम भी हो फिर भी हम अपने काम जो है वो कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरी तबीयत भी कुछ ख़ास ठीक नहीं थी, इसलिए मेरा दिल ही नहीं कर रहा था कोई भी काम करने के लिए। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, किचन का काम जो है वो हम सही हो ठीक हो या ना हो, दिल करे या ना करे, हमने वो करने होते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो, मैंने आटा बस गीला करके इसको रख दिया, और इतना नरम रखना हमने जितना हमें चाहिए, क्योंकि बाद में हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। अभी इसको मैं कवर कर लूँगी ना, इसको मैं कवर कर लूँगी और इसको थोड़ा टाइम मिल जाएगा और ये बिल्कुल सही रोटी से बनती, बिल्कुल नरम सा हमारा आटा मुलायम सा बन जाता है। ये भी नहीं कि इसकी रोटी सही नहीं बनेगी। अच्छा, जब तक इसको मैंने टाइम दिया तब तक मैं सिंक में बर्तन धो लूँगी। सिंक में जब बर्तन पड़े हो ना, तो ऐसा लगता है जैसे पूरा किचन ही गंदा है ना, पूरा घर बल्कि फैला हो। सिंक में बर्तन हो और धोने वाले कपड़े जमा हो, तो आपको ऐसा लगता है जैसे सारा कुछ ही पड़ा हुआ है, पूरा घर फैला हुआ है और कुछ भी नहीं हुआ। इन चीज़ों को देख देख के मेरी तो एनर्जी बहुत ज़्यादा कम होती है, और जैसे जैसे ये मैं कर रही होती तो वैसे वैसे ना मेरी एनर्जी फुल हो जाती है और मैं रिलैक्स हो जाती हूँ कि चलो शुक्र है ये तो काम हुआ। अब जैसे जैसे ना कुकिंग भी हो गई, कपड़े भी धुल रहे थे और बर्तन भी मैं धो रही थी, तो वैसे वैसे मेरी एनर्जी जो थी ना वो बहाल हो रही थी। अच्छा, पहले मैं आपके साथ शेयर किया था ना, ये कप वगैरह जो है ना, ये मैं हमेशा अलग रखती हूँ। तो इससे क्या होता है, एक तो आपको जब कप आप लेते हो ना, आपकी तोड़ फोड़ नहीं होती और आपकी ढूंढने नहीं पड़ते आपके बाकी बर्तनों के साथ, तो ये भी आपका टाइम सेफ होता है। एक साथ पे एक जगह पे पड़े होते हैं और आप उठा के उसको यूज़ कर लेते हो। चाय शाय हमारे घरों में बहुत बनती है, तो आप आराम से कप निकाल के और वहाँ पे यूज़ कर लेते हो। दूसरी तरफ ये जो चम्मच होते हैं हमारी, ये भी यूज़ होते हैं, तो इसको भी अगर हम अपने बाकी बर्तनों के साथ रख ले तो सारे बर्तन हमें इधर उधर करने पड़ते हैं एक चम्मच ढूंढने के लिए। तो इसके लिए मैंने क्या किया, अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो ये मेरे बेटे का प्रोटीन शेक जो जिसमें पीते हैं ना बच्चे, वो डब्बा था, तो वो मैंने वो नहीं यूज़ करा था, तो वो मैंने अच्छे से धो के और इसमें मैं अपनी चम्मच वगैरह जो है, चम्मच कांटे चूड़ियाँ, ये सारी चीज़ें ना मैं इसमें रख लेती हूँ। तो जब मैं यूज़ करती हूँ ना तो बहुत आसानी से एक जगह पे मुझे मिल जाते, तो यहाँ पे भी टाइम सेव हो जाता है, इधर उधर मुझे ढूंढनी नहीं पड़ती। वरना बर्तनों में हम तोड़ फोड़ कर रहे होते, कप निकाल रहे होते, ये चम्मच निकाल रहे होते, ये चूड़ी निकाल रहे होते, बहुत टाइम हमारा ज़ाया होता है। तो इस तरीके से ना मैंने चम्मच चूड़ियाँ और ये सारी छोटी छोटी चीज़ें इसमें रखी होती, तो बहुत आराम से हम यूज़ कर लेते, टाइम ज़ाया नहीं होता। दूसरा ये कि जब हम बर्तन सिंक में रखते हैं ना, तो अगर हम थोड़ी सी रिंस करके रख लें ना अपने बर्तन, तो फिर उसको धोने वक्त भी हमारा टाइम ज़ाया नहीं होता है। जैसे कि आप देख रहे हो, मैंने जितनी भी प्लेटें यहाँ पे रखी, जितने भी बर्तन, उसको मैंने रिंस करके रखा हुआ, तो अभी बस मैं हल्का फुल्का ना इसमें कूचा मारी हूँ और इसको बस सही है आराम से धुल जाते। तो यहाँ पे भी हमारा टाइम सेव होता है, इतना हमारा टाइम नहीं लगता जब हम रिंस करके बर्तन रख लेते हैं। फिर जब आपको टाइम लगे, आपको टाइम मिले, तो आप उस टाइम उसको धो ले। लेकिन रखते सारे सिंक में ना थोड़ी सी रिंस करके अगर रख ले, सारी जितने भी इसमें थोड़ा बहुत फूड लगा होता है उसको अगर थोड़ा सा रिंस कर ले और रख ले, तो फिर ना इसको बहुत जल्दी जल्दी ये हम धो लेते, टाइम हमारा नहीं लगता। तो इस तरीके से ना ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, हम अपने टाइम को सेव कर लेते हैं। और ये जो है ना, जब हमारी एनर्जी लो भी हो, हमारे नहीं भी दिल कर रहा हो, तब भी हम अपने काम जो है वो अच्छे से हैंडल कर पाते हैं। अच्छा, घर के काम ऐसे होते हैं ना, जब हम थोड़ा सा छोड़ दें तो वो फिर हमारी जो है ना
कंट्रोल से बाहर हो जाती है और फिर हमारी कंट्रोल में नहीं आती और फिर वो करते करते बहुत ज़्यादा टाइम गुजर जाता है। जैसे कि मैंने रमज़ान में डीप क्लीनिंग कोई नहीं की और अभी जो है ना मेरे बहुत सारा काम है डीप क्लीनिंग करने वाला, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान अच्छा गुजरा, सारों को अच्छी अच्छी अफ्तारी और अच्छे अच्छे सहरियाँ करवाई और वो इबादत की। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक कबूल और मंजूर करे हम सब मुसलमानों के जितने भी हमने दुआई और इबादतें की है। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ आपके साथ शेयर करूँ ना, ये जो मैंने डब्बा दिखाया ना, ये मैंने शैम्पू बनाया था और इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर की थी। अच्छा, ये मैं बनाती रहती हूँ। इसके साथ क्या हुआ था कि ये ना इसके 4 महीने से तो ज़्यादा ही हो गया। ये जो था ना यूज़ नहीं हुआ था और अब बच्चे यूज़ नहीं कर रहे थे, कह रहे थे कि मम्मा इसकी स्मेल चेंज हो गई ना। अब मैंने भी फिर रिस्क नहीं लिया, इसको मैंने यूज़ नहीं किया, लेकिन इसको मैंने ज़ाया नहीं किया, इसको मैं सीधा किचन में लिया ही। मैंने सोचा मैं ना किचन में इसको यूज़ कर लूँगी, क्योंकि सारे इसमें कोई केमिकल नहीं, सारी वो चीज़ें आंवला रीटा और ये सारी चीज़ें मिज़े हैं। शैम्पू की रेसिपी आपके साथ शेयर की थी, तो वो बस मैं सीधे किचन में ले आई। मैंने सोचा मैं सिंक में और ये काउंटर टॉप पे और नीचे जो टाइल्स वगैरह वो साफ़ करूँगी, तो इसको ना ज़ाया नहीं करूँगी, यहाँ पे यूज़ करूँगी। तो इस तरीके से ना चीज़ें हमारी यूज़ में आ जाती, ज़ाया भी नहीं होती और हमारा काम भी हो जाता है। अच्छा, बर्तन धोते धोते हमारे आटे को भी टाइम मिल गया, तो अब जो है ना पहले तो मैंने आटे को मुँकी नहीं दी थी, बस सिर्फ मैंने इसको ना गीला किया था और जैसे कि आप देख रहे हो इतना नरम सा मुलायम सा आटा हमारा बन जाता है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाया, ऑयल नहीं लगाते तो वैसे पानी से हाथ गीला करके इसको थोड़ी सी मुक्की दे दे तो अच्छे से आपका आटा गूंज जाता है। इतनी मज़े की रोटी है इसकी बनती, ये भी नहीं कि इसकी रोटियाँ सही नहीं बनेंगे। तो अच्छे से इसको मैंने ना अब थोड़ी सी मुक्की दे दूँगी और ये हमारा आटा बस अच्छे से गूंद गया। कितना को टाइम लगा आपने देखा, आटे में ज़रा भी टाइम नहीं लगता। साथ साथ मैंने बर्तन भी धो लिए, कुकिंग भी हो गई और आटा भी हो गया। तो इस तरीके से अगर हम अपने कामों को थोड़ा सा सोच समझ के करें ना, तो जिस दिन हमारे काम करने को दिल नहीं भी करता उस दिन भी हमारे काम सारे हो जाते। तो आटा फिर यहाँ पे मैं 5-10 मिनट के लिए वापस रखूँगी और फिर इसकी रोटियाँ बनाऊँगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, कल फिर मिलूँगी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।